मत ले आओ मिठू जा रही मम्मा मिठू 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 ए मिठू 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 अच्छी बड़ी बना मिठू खजाना चालू मिठू खाना दो खाना मिठू मामा किसको चाहिए? मामा चाहिए? ए टू इट मामा चाहिए? मिठू मिठू रस्सी हटाओ मिठू रस्सी हटाओ मिठू खाने पीने में डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए उसको। तेरा खाना भी नहीं चाहिए, खाएगा चिल्लाता बराबर। कोई इसका खाना भी नहीं खाने का। वो पैर में पकड़ेला है। हेलो आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ। पूरा खा लिया। राजू का शौक है इसको। राजू बादाम खाएगा। राजू बादाम छोटा टुकड़ा राजू चाहिए और चाहिए वो क्या किशमिश है इसकी उठाए तुम्हारे पास आया खाने के लिए। राजू है ना राजू चाहिए इसको।